ये है बॉश का श्री 4 कैटेगरी का बॉटम माउंटेड फ्रीजर फ्री स्टैंडिंग रेफ्रिजरेटर। 400 लीटर कैपेसिटी के साथ ये रेफ्रिजरेटर आता है और इस रेफ्रिजरेटर की सबसे खास बात यह है कि इसके अंदर मिलते हैं आपको चेंजेबल डोर्स के ऑप्शंस, जिसमें आप इस रेफ्रिजरेटर के फ्रंट पैनल को अपनी चॉइस के हिसाब से डिफरेंट कलर ऑप्शंस में से चूज़ कर सकते हैं। तो अपने होम इंटीरियर के हिसाब से आप वैरायटी ऑफ कलर्स में से चूज़ करके आप अपने इंटीरियर के साथ इसको परफेक्टली मैच कर सकते हैं। एंड रिवर्सेबल डोर हिंजेस के साथ ये रेफ्रिजरेटर आता है। अगर आप ऐसे 2 रेफ्रिजरेटर परचेज करते हैं तो एक को आप रिवर्स करके उसको फ्रेंच डोर ऑप्शंस की तरह भी बना सकते हैं। एंड इस रेफ्रिजरेटर के ऊपर कंप्लीट वीडियो के लिए इस शॉर्ट्स के डिस्क्रिप्शन में आप वीडियो का लिंक चेकआउट कर सकते हैं।